क्या नाम है आपका? अलीशान। है अलीशान। जीशान। ये बेटा है आपका? कहाँ रहते हैं आप? गाजीपुर। हैं? गाजीपुर गाजीपुर ये गाजीपुर कहाँ पे? मडरा रोड पे पड़ता है, आगरा रोड पे। अच्छा, आगरा रोड पे। अच्छा, जिला अलीगढ़ पड़ता होगा वो? जी तो ये इस बच्चे के जैसे घुटने में दर्द है बेटा, ये तुम्हारे हैं, ये दर्द है घुटने में, ये जो आ रहा है। तो कैसे आया था ये तुम्हारे ये दर्द? ये लगने पे है? लग गई थी। लग गई खेलते में। खेलते में लगी ना, बता रहे तो खेलते में लगी। अच्छा यार, चल के देखो, बैठ के देखो कैसे बैठ पाते हैं। इधर को बैठे बेटा। इधर हाँ? इधर इधर बैठ के दिखाओ। उधर को बैठ के, इस घुटने से बैठ नहीं पाते तुम्हें ना? जी ये आगे रहता है तुम्हारा घुटना। तो ये आपको आपका नी ठीक करना है हमें घुटने को, है ना? इसलिए आप आए हैं हमारे पास इलाज कराने, ठीक है? आप ठीक हो जाएंगे, परेशान मत होना।